अस्सलाम वालेकुम, इट्स मी उफ़क़ ज़ेहरा उक़ाइली एंड यस हम जा रहे थे कराची कुछ इम्पोर्टेंट सो वहाँ पे गए थे एक्सक्यूज़मेंट वाइज बिकॉज़ मैं बीमार हूँ बहुत ज़्यादा और यहाँ पे हमने ट्रांसपोर्ट ली और जहाँ से हम सफ़र कर रहे हैं हमारा सफ़र शुरू होता है और यहाँ ये मुझे यहाँ पे इस बस में मुझे बैठना था काफ़ी अरसे से सो यस ये भी पूरा हो गया ड्रीम एंड बड़ा लंबा था सफ़र सो बेसिकली मज़ा भी आया था इसमें बट एंड अच्छा भी लगा था। यहाँ पे हम पहुँच गए अपनी डेस्टिनेशन पे, हमें पहुँच रही है अभी है रास्ता और ये हम जा रहे हैं पैदल भी जा रहे हैं। फिर हमने कहा कि अभी थोड़ा सा दूर है तो हम बस में जाते हैं सो हम गए पहुँच गए और वहाँ से आके फिर हम रेस्टोरेंट में गए। मैं बाहर का नहीं खाती पर मजबूरी में मुझे खाना पड़ा सो मैंने ये निहारी जो मेरे पापा ने और भाई ने मंगवाई थी वो खाई थी और मैंने बिरयानी खाई थी सो इट वाज गुड यस। और रायता ना लगाओ भाई, रायते से रायता और बिरयानी ना खाओ मज़ा ही नहीं आता सो यस रायते के साथ बिरयानी खाई और बहुत बहुत मज़ा आया सो इट वाज वेरी गुड। सो आफ्टर लंच हमने सोचा क्यों ना थोड़ा कोई वॉक की जाए सो यहाँ पे साइड में रेलवे स्टेशन वाला था और मैंने पहली बार ये देखा तो आई वाज वेरी एक्साइटेड टू गो और यहाँ पे हम जा रहे हैं। ये आ गया है और मैंने पहली बार ऐसे लाइव रेलवे स्टेशन देखा और ट्रेन जाते हुए देखी। ट्रेन जाते हुए देखी थी बट जब हम ट्रैवल करते हैं तो साइड से बट इससे रेलवे स्टेशन पे हमने नहीं देखी और हमने बहुत इंतज़ार किया बट दूसरी साइड वाली ट्रेन आ रही थी पता नहीं सो हम ऐसे करके गए और ये ऊपर का मंजर तो यहाँ पे मैंने अपने भाई को बोला मेरी पिक्चर्स वगैरह लो बिकॉज इट वाज वेरी फर्स्ट टाइम फॉर मी टू गो रेलवे स्टेशन पे। तो यस हम दूसरी साइड वाले आ गए थे और यहाँ पे हम उतर रहे हैं और यहाँ पे मुझे ट्रेन में बैठना था तो दूसरी साइड वाली ट्रेन मौजूद थी यहाँ पे तो यहाँ पे हम उतर गए और यहाँ पे ट्रेन मौजूद हुई तो हमने सोचा क्यों ना इस पर हम अंदर जाए और अंदर जाके देखें और बैठे और मेरा फर्स्ट टाइम था सो आई वाज वेरी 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 एक्साइटेड और ये उफ़क़ ज़ेहरा उक़ाइली चढ़ते हुए ट्रेन में पहली बार एंड आई वाज सुपर नर्वस एंड आई वाज सुपर एक्साइटेड सो हैप्पी अल्हम्दुलिल्लाह। और यहाँ पे मैं गई और मैंने पहली बार ट्रेन के अंदर मंजर देखा और ये सारा कुछ मैंने देखा कैसी होती है कैसे होता है एवरीथिंग एंड फिर पिक्चर्स वगैरह खिंचाई और यहाँ पे मैंने हर एक चीज़ देखी सही तरीके से और थोड़ा सा और एक्सप्लोर किया मैंने एंड यहाँ पे मैं चलती रही हूँ सो यस बहुत मज़ा आया था एज यू कैन सी फेस अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। सो ये थोड़ी सी मैंने स्नैप भी बना ली बहुत मुझे अच्छा लग रहा था। आई वाज सो एक्साइटेड सो हैप्पी पहली बार देखी होती है ना सो यस। मैंने बचपन में ट्रेन में सफ़र किया था जब मैं पैदा भी नहीं हुई थी सो यस सफ़र इस तरह से किया था। आई वाज मैं अपनी माँ के पेट में थी तभी मैंने सफ़र किया एंड हियर्स अनदर साइड ऑफ व्यू जो कि मेरे भाई ने मेरी वीडियो ली थी एंड यस ऑब्वियसली मैंने उसको कहा था मेरी वीडियो लेना सो उसने मेरी ली और यहाँ पे बाबा एक्सप्लेन कर रहे ये एंड यस ये सारी वीडियोज़ है मेरे भाई। थैंक यू सो मच माई ब्रदर। वो इंजन जा रही है। हाँ वो इंजन जा रही है। मेरी पहली बार मैंने देखा था सो ऑब्वियसली मैंने पहली बार इंजन जाते हुए देखी थी सो यस एंड इट वाज टाइम फॉर अस टू गो दूसरी साइड सो यहाँ पे हम ऊपर गए तो वो ट्रेन जो आ रही थी थोड़ी सी डिले होगी तो हम यहाँ पे इंतज़ार कर रहे थे और ये सारा जो स्ट्रक्चर बना हुआ है बहुत पुराने ज़माने का है एंड आई वाज सो मुझे देख के बहुत अच्छा लग रहा था कि हर एक चीज़ पुराने ज़माने की और ये दीवार पे ये सारा स्ट्रक्चर वैसे था। और ये जो पहली वाली ट्रेन थी वो अभी जा रही थी तो मैंने इसको रिकॉर्ड किया एंड यस आई वाज सेइंग टाटा बाय बाय गुड बाय
सो जी जिसका इंतज़ार था वो आ चुकी है। सो यस ट्रेन आ गई एंड यहाँ पे मुझे देखना था कैसे आती है कैसे रुकती है। इट वॉज वेरी फर्स्ट टाइम समझ लो जिसने ट्रेन नहीं देखी, ट्रेन में सफ़र नहीं किया, उसकी फीलिंग्स आप समझ सकते हैं। सो यस ये ट्रेन आ गई है एंड आई वाज सो एक्साइटेड टू गो इनसाइड। और ये आई थिंक ग्रीन लाइन थी। सो यस यहाँ पे मैं मेरी भाई की मोबाइल से इसने शूट किया था और हियर वी गो इनसाइड यस फॉर द फर्स्ट टाइम। ओह माय गॉश इतना मज़ा आ रहा था। सो यस यहाँ पे मैं ढूंढ रही हूँ अंदर जाने का रास्ता और यहाँ फाइनली मुझे मिल गया है। और यहाँ पे एसी लगी थी, एसी थी इसमें और बहुत ठंडा ठंडा था। और यहाँ पे सेम जैसे होता है ट्रेन में वैसे ही था एंड आई वाज सो हैप्पी टू सी दिस बिकॉज इट वाज वेरी फर्स्ट टाइम फॉर मी। और यहाँ पे हम वापस जा रहे हैं। यहाँ पे मैं रुकी और मेरे भाई को बोला मेरी पिक्चर्स वगैरह लो और वीडियोस भी ली थी उस टाइम मेरे भाई ने और पिक्चर्स भी ली। थैंक यू सो मच माय ब्रदर। और यहाँ पे मेरे भाई ने जो वीडियो बनी थी मेरी वो है आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ। अच्छा जी सो ट्रेन देख ली। नाउ इट्स टाइम फॉर अस टू गो एंड बैक थट्टा। और यहाँ पे वेटिंग एरिया था, मैंने सोचा ये भी मैं देख लूँ, पहली बार आई हूँ तो सब कुछ देख लूँ। तो मैं जैसे कि अंदर और मैंने सारा वेटिंग एरिया भी देखा कैसा सब ने कहा ऐसे सिंपल होता है क्यों जा रही मैंने फिर भी देख लेती फिर मैं गई। और यहाँ पे वेदर बहुत अच्छा था कराची का एंड इट वाज वेरी सनी वेदर। और यहाँ पे बेस्ट थिंग ये जो गन्ने का जूस है बहुत ठंडा था और बहुत लजीज और अच्छा था। बहुत अच्छा था। आई कांट एक्सप्रेस लाइक सो मच गुड। अलहम्दुलिल्लाह इतना अच्छा था, मुझे इतना पसंद आया। और यहाँ पे हम अपनी गाड़ी का इंतज़ार करते हुए फिर जा रहे हैं। ये हमने थोड़ी सी बस पकड़ी और फिर जो है हम पहुँचे और उसके हम इन गाड़ी का इंतज़ार करते करते हम बैठ गए और बड़ा मज़ा आ रहा था एंड वाज सो गुड क्योंकि ये जो प्लान था वो अनएक्सपेक्टेड था, हमें जाना पड़ा। एंड यहाँ पे हम गाड़ी मिली तो हम यहाँ पे चढ़े और एज यूजुअल यहाँ पे मेरा मंडे को टेस्ट था तो मैं साथ साथ वो भी अपनी मोबाइल से मैं तैयारी कर रही थी। और यहाँ पे ये भी थोड़ा सा लंबा सफ़र था इसमें। और यस वी आर ट्रैवलिंग और इसमें ऐसी भी होती है। सो यस ठंडी ठंडी हवाएं लग रही थी एंड ये आपकी बैठ सफ़र करते हैं। उसके बाद फिर जो असली गाड़ी थी ठट्टा की तरफ जाने वाली तो हम इसमें बैठे और ये है और यहाँ पे टाटा बाय बाय टू कराची। सफ़र अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रहा और आराम से हम पहुंच गए ठट्टा की तरफ। और यहाँ पे मुझे बड़ी नींद आती है बट मैं नहीं सोती हूँ रास्ते में, मैं कोशिश करती नहीं सो यस हियर वी आर बैक। हमारी सिटी मेरी सिटी सबसे प्यारी सिटी मेरे लिए ठट्टा। सो यस हियर वी आर बैक। बहुत मज़ा आ रहा था, बहुत इतना सुकून मिल रहा था कि अपने घर वापस आना और अपनी सिटी वापस आना। सो अल्हम्दुलिल्लाह ये चांद सो बस यहाँ पे हम गाड़ी का इंतज़ार कर रहे थे जो हमें अपने घर ले जा रही थी। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। आई होप यू लाइक इट। लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट बाय।